जरा से भी ठंडी हवा से गले में सरसराहट हो जाती है, खांसी शुरू हो जाती है और खांसी आते समय यूरिन अपने आप निकल जाता है। अगर ऐसा है उसके लिए होम्योपैथी में दवा है र्यूमेक्स क्रिस्पर्स। 30 पावर की दवा ले लें, सुबह 4 बूंद जीभ पर लें, 15 से 20 दिनों तक लें तो इस र्यूमेक्स क्रिस्पर्स से ठंडी के प्रति जो सेंसिटिविटी है वो कम हो जाएगी, खांसी भी ठीक हो जाएगी।